हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे ही होंगे। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, इस वॉशिंग मशीन का बेल्ट खराब है और उसकी वजह से ये साल भर से मशीन बंद पड़ा हुआ था। तो मैंने इसका बेल्ट पेंडिंग किया था और 2 दिन में बेल्ट आ चुका है हमारे पास। तो फाइनली ये बेल्ट है और इसको लगाते हैं, उसके बाद देखते हैं हमारा मशीन वर्क करता है या नहीं करता। तो वीडियो में आप लोग बने रहिए। फटाफट से हम लोग इस बेल्ट को लगाते हैं, फिर मशीन को चालू करके देखेंगे चालू होता है या नहीं होता है। पॉज करो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, छोटा सा प्रॉब्लम था, वो बेल्ट का इशू था। तो बेल्ट हमने चेंज कर दिया और मशीन हमारा रनिंग कंडीशन में चालू हो चुका है। तो ये हमारा फाइनली प्रतापगंज का कॉल था, ये हमारा कंप्लीट हो गया है।